हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल टेक्निकल रेसिपीज में। अभी शुरू है नवरात्रि, तो नवरात्रि के लिए देवी माँ को प्रसाद चढ़ाने के लिए इस प्रकार से घर पर बने यम्मी और डिलीशियस पेड़े आप बना सकते हैं। बाजार से पेड़े लाने के बजाय इस प्रकार से पेड़े बनाकर आप देवी माँ को प्रसाद चढ़ा सकते हैं। ये देखने में जितने अच्छे लग रहे हैं उससे भी कई गुना ज़्यादा ये टेस्ट में है, तो क्यों ना आज हम इसे घर पर ही बनाएं। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बस थोड़ा सा इसे टाइम ज़्यादा लगता है दूध को गाढ़ा करने के लिए। बाकी सारी प्रोसेस बहुत ही सिंपल है, तो देर किस बात की, चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल टेक्निकल रेसिपीज़ को और साथ ही में बेल के आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि आने वाली हर रेसिपी का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। पेड़े बनाने के लिए यहाँ पर हमने लिया है 1.5 लीटर फुल क्रीम मिल्क, क्योंकि क्रीम से हमारे पेड़े एकदम मलाईदार और बहुत ही अच्छे बनेंगे। पेड़े तो हर किसी को ही बहुत ही पसंद होते हैं और वो घर में बने पेड़े हो तो वो और भी ज्यादा स्वादिष्ट होते हैं। तो यहाँ पर हमें गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखना है और इसे हमें बीच बीच में चलाते रहना है। अगर आपको जल्दी है तो आप इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर कंटिन्यूअसली चलाते रहें। हमने यहाँ पर लो टू मीडियम फ्लेम रखा है गैस का, तो इसलिए हम इसे बीच बीच में चेक कर सकते हैं। बस हमें इस बात का ध्यान रखना होगा कि दूध नीचे से जल ना जाए और दूध की गुठलियाँ ना बने। तो अभी आप देख सकते हैं दूध अच्छे से उबल रहा है और दूध थोड़ा सा गाढ़ा होना स्टार्ट भी हो गया है। दूध को गाढ़ा करने के लिए आप स्टील का बर्तन बिल्कुल भी यूज ना करें, क्योंकि स्टील के बर्तन में दूध नीचे से चिपकने का डर रहता है। तो बातों बातों में हमारा दूध बहुत अच्छा गाढ़ा बन गया है, लेकिन यहाँ पर हमें स्टॉप नहीं करना है। इसे हमें तब तक चलाना है जब तक कि हमारा दूध खोए में ट्रांसफर ना हो जाए। इसमें से वाटर की क्वांटिटी पूरी खत्म होने तक इसे हमें चलाते रहना है। और आपको साइड में ये जो क्रीम दिख रही है उसे भी आपको कंटिन्यूअसली निकालते जाना है और इसे निकालकर आपको इस गाढ़े दूध में मिलाते जाना है। तो इसे हमें एकदम दानेदार बनने तक फेंटते रहना है। तो बस अभी थोड़ी देर में हमारा मिल्क पूरे खोए में ट्रांसफर हो जाएगा। आप चाहे तो इस स्टेज पर चीनी को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं चीनी को बाद में ऐड करूँगी जब ये पूरा मावा बनके हमारा रेडी हो जाएगा, क्योंकि अगर हम इस स्टेज पर चीनी को यहाँ डाल देंगे तो हमारा जो पेड़ा है वो थोड़ा सा स्टिकी बनेगा। तो हमें पेड़ा स्टिकी नहीं बनाना है, एकदम मलाईदार पेड़ा हमें बनाना है। तो इसलिए हमें शुगर को खोया बनने के बाद इसमें ऐड करना है। तो इस स्टेज पर यहाँ पर हम एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट डाल रहे हैं और वो है घी। जी हाँ फ्रेंड्स, घी डालने से हमारा पेड़ा एकदम शाइनी और बहुत ही अच्छा बनेगा टेस्ट में भी। तो इसलिए यहाँ पर हम थोड़ा सा घी, एकदम 1 टीस्पून या फिर हाफ टेबल स्पून के करीब हम इसमें घी डाल देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं हमारा खोया जो है वो घी की वजह से एकदम शाइनी बन गया है। इसमें से पानी की मात्रा लगभग कम ही हो गई है। बस कुछ ही सेकंड्स में हमारा खोया एकदम रेडी हो जाएगा पेड़ा बनाने के लिए। खोया बनाने की ये प्रोसेस अगर आपको बहुत ही बोरिंग लगती हो तो आप एक काम कर सकते हैं, आप बाजार से रेडीमेड खोया लाकर इस पेड़े को बना सकते हैं। लेकिन मेहनत करने के बाद जो रिजल्ट आता है उसका मजा ही कुछ और होता है। तो बस अभी ये एकदम परफेक्ट टाइम है यहाँ पर चीनी को ऐड करने के लिए। तो 1.5 लीटर दूध के लिए यहाँ पर हमने ली है 150 ग्राम चीनी। आप चाहे तो कम या ज्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। आप ज्यादा मीठे पेड़े खाना पसंद करते हैं तो आप चीनी की मात्रा यहाँ पर थोड़ी बढ़ा दें, लेकिन 1.5 लीटर दूध के लिए 150 ग्राम चीनी एकदम परफेक्ट है। इससे और ज्यादा कम चीनी बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। तो चीनी को खोए में पूरा घुल जाने तक इसे हमें चलाना है। बाद में गैस का फ्लेम
बंद करके इसे हमें थोड़ा ठंडा करके लेना है। ठंडा करने के बाद इसे हमें एक प्लेट में निकाल कर इसे हाथ से थोड़ा सा मसल लेना है ताकि हमारे पेड़े एकदम सॉफ्ट और मुलायम बने। तो इस प्रकार से मैं इसे थोड़ा सा अपने हाथों से इसे मसल लूंगी और उसके बाद थोड़ा थोड़ा खोया हाथ में लेकर इसका मैं पेड़ा बना के तैयार कर लूंगी। तो इस प्रकार से थोड़ा सा खोया मैं हाथ में लेकर इसे इस आकार का बनाऊंगी। आप जिस आकार का चाहते हैं उस आकार का आप बना सकते हैं। यहाँ पर मैं राउंड शेप का इसे बना रही हूँ। तो देखिए एक पेड़ा हमारा रेडी है। तो इसे मैं रख देती हूँ एक प्लेट में। तो ये रख दिया पेड़ा मैंने प्लेट में। तो इसी प्रकार से बाकी पेड़े भी हम बना लेंगे। तो लीजिए हमारे सारे पेड़े यहाँ पर बनकर रेडी है। आप चाहे तो इसे ऐसे ही रख सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसे एक डिजाइन दूंगी। ये एकदम ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे दे सकते हैं, नहीं तो ऐसे ही इसे रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक फोक और उसकी सहायता से मैं इस आकार से उसे एक डिजाइन दूंगी। तो ये देखिए इसे मैं थोड़ा सा पास लेकर आपको दिखाती हूँ। आप कोई भी डिजाइन इसके ऊपर बना सकते हैं। आप चाहें तो फूल के आकार की डिजाइन भी इसके ऊपर बना सकते हैं या फिर इसे ऐसे भी डिजाइन दे सकते हैं। तो सभी पेड़ों के ऊपर इस प्रकार से हम डिजाइन बना लेंगे। तो लीजिए हमारी सारी डिजाइन भी एकदम रेडी है और इसे और भी अच्छा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं कुछ चॉप्ड आलमंड्स और ये मैं इसके ऊपर रखकर इसे थोड़ा सा प्रेस कर लूंगी इस प्रकार से, क्योंकि आलमंड रखने के बाद भी ये बहुत ही अच्छे दिखेंगे। आप चाहे तो और कोई भी ड्राई फ्रूट्स यहाँ पर रख सकते हैं, पिस्ता या फिर और कोई भी ड्राई फ्रूट्स आप अपने पसंद के अनुसार यहाँ पर रख सकते हैं। तो ये लीजिए सारे पेड़ों के ऊपर मैंने आलमंड्स को रख दिया है। तो लीजिए हमारे सारे पेड़े बनकर रेडी हैं। तो इस नवरात्रि पर इस प्रकार से पेड़े बनाकर आप देवी माँ को प्रसाद चढ़ा सकते हैं। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और साथ ही में बेल के आइकॉन को दबाना मत भूलिए, क्योंकि जब भी मैं नई वीडियो डालूंगी तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे।